गोली उनके सीने में धंस गई थी। अब डॉक्टरों ने कहा कि यह उनके दिल और फेफड़ों के बहुत पास थी, इसलिए इसे निकालना मुश्किल था, इसलिए उन्होंने इसे अंदर ही रहने दिया। वह बड़े हुए और उन्होंने एक ऐसे परिवार का पालन पोषण किया जिसमें अभी भी एक गोली थी, और यह गोली दशकों तक उनके सीने में बिना दर्द के रही। लेकिन 85 साल की उम्र में एक कार दुर्घटना से उबरने के दौरान उन्हें खांसी हुई और इतने सालों बाद गोली बाहर आ गई।